हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू द पार्ट फोर ऑफ द ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इन टुडेज लेक्चर वी आर गोइंग टू डू ऑल द रिएक्शन पार्ट्स, ओके, रिगार्डिंग द एल्केन पार्ट। ओनली थ्री पार्ट्स आर गोइंग टू कम इन योर बोर्ड एग्जाम्स, दैट इज एल्केन्स, एल्कीन्स एंड अल्काइन्स। ओके, जस्ट मेक अ नोट ऑफ दिस पार्ट के वॉट ऑल गोइंग टू कम इन योर एग्जाम्स, दैट इज एल्केन, एल्कीन एंड अल्काइन। See, in this video lecture, I will be making it clear ke what you have to study under the alkene part, what you have to study, then I am going to start up with the alkene part, at that time I am going to make you learn ke what is the important part in this and the alkynes part. Okay, so we have only these three parts are going to come for your board exams. In that also, the uses you don't have to study. तो फर्स्ट वन बाय वन व्हेन आई एम गोइंग टू स्टार्ट अप विद द टॉपिक ऑफ एल्केन, तो आई एम गोइंग टू मेक इट वेरी श्योर कि व्हाट यू हैव टू स्टडी एंड व्हाट नॉट। ओके, इन ईच एंड एवरी वीडियोस, लाइक व्हेन आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद द एल्कीन आल्सो, एट दैट टाइम आल्सो आई एम गोइंग टू मेक यू अवेयर कि व्हाट इज इंपॉर्टेंट एंड व्हाट इज नॉट एंड एल्काइन्स आल्सो। नाउ सी, इन द प्रीवियस थ्री वीडियोस we have studied about the basics part, okay, the basic part of the organic chemistry. Now in this lecture we are going to see okay how the reactions, okay, how the reactions of alkenes takes place, how the reactions of alkenes takes place and alkynes. So just put the topic out here, that is alkene. So what is the formula? See, this formula I have made you learn, CnH2n+2, this is the formula part. Okay, it's a single covalent bond, okay, they are single covalent bond, they are saturated in nature. Saturated means what? They are single bond and least reactive. Saturated means least reactive. As their nature is very least reactive, they are also called as paraffins. Okay, what does paraffins means? Para means little, okay, para means little, and affin means affinity, little affinity. Affinity means what? The love. Okay, as there is only a single bond, they are said to be the least reactive, so they are also called as paraffins. Paraffins, least reactive, is one and the same only. This alkanes undergo the substitution part, so that is why all the letters here are starting with the S only, so triple S, single saturated substitution. Okay, single saturated substitutions. Now what is the topic we have to put? Preparation of alkenes. Just put the topic out there, preparation of alkenes. And simultaneously I will be giving you the importance also, so it becomes very easy for you also, okay, what is important and what is not. So let's start with the topic. फर्स्ट वी आर गोइंग टू प्रिपेयर एल्केन्स। एल्केन्स मतलब क्या होते हैं? CH4, C2H6, ओके, C3H8, दे ऑल आर सिंगल बॉन्ड। इफ यू रिमेंबर, सी दिस इज द पार्ट, मीथेन का फॉर्मूला होता है CH4, उसका स्ट्रक्चर फॉर्म ये है और उसका कंडेंस्ड फॉर्म ये है, ओके, यही फॉर्म को इन्होंने C लिखा, और हाउ मेनी कार्ब हाइड्रोजन, 1, 2, 3, 4, तो CH4, ओके, ईथेन, प्रोपेन, ओके, इसमें आइसोब्यूटेन पढ़ लेना एक, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट वन, आइसोब्यूटेन। तो वी विल स्टार्ट विद अ कप, जस्ट पुट अ हेडिंग, सोडा लाइम, फ्रॉम सोडा लाइम,
And for this video, you should have a pen and a notebook with you, because you won't be able to understand directly this part. Okay, so it's better you write with me only. Soda lime. See, we have heard about the word soda lime before also in your 9th standard chemistry in the biology chapter that are regarding the respiration in plants and all. Soda lime, it's a mixture of NaOH and calcium oxide. सोडियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड के मिक्सचर को बोला जाता है सोडा लाइम. ओके, तो फर्स्ट व्हाट वी आर गोइंग टू डू, सी वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द रिएक्शन. फर्स्ट आई एम गोइंग टू टेक अ सॉल्ट विच इज रिगार्डिंग द सोडियम सॉल्ट, देन आई एम गोइंग टू टेक अ मिक्सचर ऑफ अ सोडा लाइम एंड फ्रॉम दैट आई एम गोइंग टू प्रिपेयर माई मीथेन पार्ट. सी हम लोग है ना एक एसिड्स की बात कर लेते हैं. एक एसिड ले लिया, सबको मालूम है ये एसिटिक एसिड है. ओके, बट ये एसिड है राइट, वी वॉन्ट अ सॉल्ट ऑफ दिस पार्ट. तो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, ओके ये CH3COOH एसिटेट का वैलेंसी -1 होता है और हाइड्रोजन का +1, एंड आई एम गोइंग टू राइट Na आउट हियर. तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, this Na would go in the place of this hydrogen because this is the more active one. Okay, according to the reactivity series. तो ये क्या बन गया CH3COOH, H के जगह पे मैंने Na डाल दिया, तो ये हो गया एक सोडियम का सॉल्ट बना दिया मैंने. And what is the name of this sodium salt? See, Na. Na means what? Sodium. CH3COOH को क्या बोलते हैं, एसीटेट, सोडियम एसीटेट. या फिर ये जो सोडियम एसीटेट लिखा है इट्स अ कॉमन नेम. ओके, सोडियम, इसका IUPAC नेम विच इज नॉट देयर इन योर सिलेबस अकॉर्डिंग टू द प्रिस्क्राइब न्यू सिलेबस, बट देन टू जस्ट राइट लाइक दिस, दिस इज सोडियम. ओके, and this is called ethonate. Why this is called sodium ethonate? Because see, your sodium to idhar hai aur ethonate is like 2 carbon means it. Okay, you just have to write this ethonate, sodium ethonate. Now what I am going to do is, now I am going to take this salt. See, this is not important line, I am just giving you a reminder. Okay, this is not an important one. मतलब मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि दिस सॉल्ट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट टू प्रिपेयर अप दिस एल्केन्स पार्ट. तो आई टुक दिस पार्ट, आई टुक अ मिक्सचर ऑफ अ सोडा लाइम टू दिस पार्ट. तो सोडा लाइम का जो मिक्सचर लिया वो मैंने ऐसे ले लिया. ओके, कैल्शियम ऑक्साइड को एज अ पार्ट ऑफ अ कैटलिस्ट जैसे यूज कर दिया मैंने. नाउ व्हाट इज गोइंग टू हैपन, सी just remember this part, we'll be able to clear this part. Okay, जो बॉक्स में नहीं है वो क्या बचा है, सी एच थ्री बचा है और एक एच बचा है जो बॉक्स में नहीं है. इफ दिस सी एच थ्री गेट्स एन एच टू दिस पार्ट तो इट वुड बी सी एच फोर, एंड सी एच फोर इज अ पार्ट ऑफ द एल्केन्स ओनली, उसको मीथेन बोलते हैं. एंड वॉट इज लेफ्ट आउट हियर, सी हाउ मेनी सोडियम्स आर देयर, टू. सी हाउ मेनी ओ आर देयर, 1, 2, 3. एंड वॉट आई कैन प्रिपेयर, सी एच फोर, अपवर्ड एरो, बिकॉज इवोल्यूशन ऑफ गैस इज ऑलवेज रिसेम्बल बाय अ अपवर्ड एरो. Okay, this is the way to prepare. So suppose I am going to take one more salt to this one. This is very, very, very important. Very important, okay? Very important. This is the board questions. और ये salt का नाम मैंने इधर लिख लिया, ठीक है? तो don't get confused up.
कैल्शियम अच्छे, तो सोडियम ओके, तो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, ये इतना ले लूँगा मैं ओके, तो इट वुड बी टू एन ए, सॉरी एन ए टू सी, वन टू थ्री, बॉक्स वाला लिख लिया, विदाउट बॉक्स में क्या क्या दिख रहा है, वन टू कार्बन, टू कार्बन आई कैन सी, हाउ मेनी हाइड्रोजन, थ्री एंड टू इट्स फाइव एंड वन सिक्स, ईथेन बना दिया मैंने ओके, सी टू एच सिक्स को ईथेन बोलते हैं। और ये देखो ये सॉल्ट का नाम क्या था, सोडियम इथोनेट, ये इसका भी नाम क्या होगा, सोडियम प्रोपोनेट ओके, सोडियम प्रोपोनेट, क्यों प्रोपोनेट, जस्ट काउंट द नंबर ऑफ कार्बन, वन टू थ्री, थ्री मतलब प्रोपेन एंड ओ एट इज अ सफिक्स, स्पेलिंग रॉन्ग, सो जस्ट करेक्टेड, इथेन का पूरा स्पेलिंग क्या होता है, इथेन ओके, दिस इज द स्पेलिंग ऑफ इथेन, जस्ट राइट अप टू दिस, सी एज आई ऑलरेडी मेड यू रिमाइंड कि ई नहीं लिखने का रहता है, उस जगह पे ओ ए टी ई लिख लो, सोडियम इथोनेट, तो हम लोग को हमारा एल्केन वाला पार्ट मिल गया। अभी है ना एक बोर्ड में क्वेश्चन आया था इसी साल 2020 में, क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग था, क्वेश्चन था व्हाई सोडा लाइम वाज प्रेफर्ड, व्हाई सोडा लाइम वाज प्रेफर्ड इंस्टेड ऑफ NaOH, क्योंकि ये रिएक्शन में इफ यू नोटिस द मेन फंक्शन वाज ऑफ NaOH, कैल्शियम ऑक्साइड का इतना कुछ यूज नहीं था ओके, सोडा लाइम क्या होता है, सी सोडा लाइम इट्स नथिंग बट अ मिक्सचर ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड एंड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड सॉरी, इट वाज प्रेफर्ड इंस्टेड ऑफ NaOH, NaOH को डायरेक्टली नहीं लिया हम लोग ने, कैल्शियम ऑक्साइड का भी सपोर्ट लिया, इसका रीजन ये है बिकॉज NaOH, अगर मैंने डायरेक्टली सिर्फ यही लिखा रहता ओके, CaO नहीं लिखा रहता, तो NaOH इज अ deliquescent substance, nature, deliquescent in nature, where soda lime is not deliquescent and does not attack glass. Basically what is going to happen in this reaction, see if I'm going to take directly NaOH, so what is going to happen, the reaction is going to take place in the solution part ओके, सोल्यूशन में लेगा तो वो जितना भी पानी है ना वो उसके अंदर वो डिजोल्व हो जाएगा, डेलिक्वेसेंट का मतलब क्या होता है, विच अब्सॉर्ब द मॉइस्चर एंड अल्टीमेटली गेट डिजोल्व इन इट, तो ये NaOH है ना ये इसके अंदर मिक्स हो जाएगा और उसकी वजह से ये गैस इवॉल्व नहीं हो पाएगी ओके, सो हम लोग ने सोडा लाइम लिया क्योंकि सोडा लाइम का नेचर था कि वो डेलिक्वेसेंट नहीं है ओके, डेलिक्वेसेंट नहीं हो मतलब उसका मतलब क्या होता है कि ये रिएक्शन में से पानी अब्सॉर्ब नहीं होगा ओके, पानी अब्सॉर्ब नहीं होगा और पानी अब्सॉर्ब हो भी गया तो वो डिसॉल्व नहीं होगा ओके, एंड डज नॉट अटैक ग्लास, सोडियम हाइड्रोक्साइड इट्स इन स्ट्रॉन्ग एल्किली, इट्स इन स्ट्रॉन्ग एल्किली, अगर मैंने सोडियम हाइड्रोक्साइड को डायरेक्टली यूज़ कर दिया तो इट मे अटैक अप द ग्लास और उसकी वजह से आपका एपरेटस डैमेज हो सकता है ओके, क्रैक आ सकता है ग्लास में, बट सोडा लाइम वो मिक्सचर है और मिक्सचर के वजह से है ना सोडियम हाइड्रोक्साइड का पावर कम हो जाता है क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड उसके अंदर मिक्स किया हुआ है, कोई भी एसिड के अंदर अगर आप पानी मिक्स कर दोगे ना तो वो एसिड का पावर कम हो जाता है, तो वैसे ही
ये एल्केली स्ट्रॉन्ग एल्केली है, उसके अंदर मिक्सचर ऐड कर दिया कैल्शियम ऑक्साइड की वजह से, और उसके वजह से उसका जो स्ट्रेंथ लेवल है ओके कॉन्सेंट्रेशन पार्ट है वो कम हो चुका है, इसके वजह से इट डज नॉट अटैक दी क्लास। नाउ सेकेंड मेथड, जस्ट पुट अ टॉपिक, द फर्स्ट मेथड वॉज फ्रॉम सोडा लाइम, नाउ अल्काइल हलाइड स्लैश हैलो एल, तो आई एम गोइंग टू टेक CH3I ओके एंड आई एम गोइंग टू टेक हाइड्रोजन, बट मैं इधर है ना H2 नहीं लूँगा, मैं लूँगा नेसेंट हाइड्रोजन, ओके नेसेंट हाइड्रोजन आई एम गोइंग टू टेक एंड दिस रिएक्शन आई एम गोइंग टू पुट इन द डाइल्यूटेड जिंक, ओके दिस रिएक्शन इज गोइंग टू टेक प्लेस, सी आई एम गोइंग टू टेक नेसेंट हाइड्रोजन एंड हाउ दिस नेसेंट हाइड्रोजन इज प्रिपेयर बाय द एक्शन ऑफ द जिंक with the dilute acid you should write on the arrow. Now CH3 में कितना हाइड्रोजन की गरज है, एक, तो ये बन गया CH4 ओके तो बेसिकली क्या हुआ, देखो नोटिस करो बेसिकली क्या हो गया कि ये जो हाइड्रोजन है इसने ये आयोडीन को रिप्लेस कर दिया, ये हाइड्रोजन है इसने ये आयोडीन को रिप्लेस कर दिया, तो इसके वजह से ये CH4 हो गया। अभी क्या बचा है, सिर्फ आपके पास आई बचा है, अभी देखो आई इट्स एन डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल, दिस इज नॉट दी स्टेबल वन, तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, नेसेंट हाइड्रोजन में क्या करेंगे, देखो H2 और H में फ़र्क है, हाइड्रोजन दिस नेसेंट हाइड्रोजन इज अ वेरी डेंजरस ओके, इट कैन बी प्रिपेयर्ड इन द लेबोरेटरी ओनली एंड दिस हाइड्रोजन इज प्रेजेंट इन द एटमोसफियर विच इज नॉट डेंजरस and not hazardous to the human life, but this is hazardous to the human life, so it can be prepared in the labs only. So what I'm going to do, I'm going to take two molecules, one molecule would go here, so iske wajah se ye CH4 ban jayega, ye 3 tha aur ek hydrogen mil gaya aur ye hydrogen idhar aa gaya, to iske wajah se ek naya compound ban gaya okay, aur humko kya prepare karne ka tha, CH4 which we got ओके, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस कंपाउंड, सी इसका कॉमन नेम है मिथाइल, क्यों, क्योंकि एक हाइड्रोजन कम है आयोडाइड ओके, इसका आयुपैक नेम वही केमिकल नेम तो आपको मालूम है कि पहले हम लोग लिखते हैं आयोडो, ये मीथेन ग्रुप है, now I'm going to take C2H5I, see two hydrogen molecules I'm going to take, what I'm going to write on the arrow, zinc plus dilute HCl, how many hydrogen it needs, only one, so ye dekho ethane ban gaya, ek hydrogen idhar gaya to ek hydrogen idhar bacha hai, I'm going to make it HI okay, what are more important is this part okay, because we our topic is preparation of the alkenes. See, we can take the other halides also like chlorine, bromine, fluorine, all of them. But why usually we take this iodine only in this reaction? So you just make a note out here. Iodine is used because in text, if you are going to notice, all these things are not written. These are the extra knowledge which I am giving you. Gets removed very easily. See, why we took iodine? Because it gets removed very easily. Now, third method. From metal carbide,
एंड दिस इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट मेथड. ये बोर्ड क्वेश्चन है एक ये, सो जस्ट राइट यर इम्पॉर्टेंट. सी दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. इन दिस द इम्पॉर्टेंट रिएक्शन आर दिस ओनली. एल्यूमिनियम कार्बाइड मतलब सी एल्यूमिनियम द वैलेंसी इज 3, कार्बन द वैलेंसी इज 4. क्रिस क्रॉस किया तो ये 3 कार्बन के इधर आया और 4 एल्यूमिनियम के इधर गया. एंड आई एम गोइंग टू मेक इट डिजॉल्व इन अ वाटर. सो बिकॉज ऑफ दिस आई वुड गेट मीथेन एंड एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड विल गेट फॉर्म. नाउ इवोल्यूशन ओके. वॉट इज द नेम मेटल कार्बाइड मतलब क्या मेटल मेटल कौन सा मेटल है एल्यूमिनियम. दिस द नेम वुड बी एल्यूमिनियम कार्बाइड. और एल्यूमिनियम कार्बाइड ने क्या बना दिया मीथेन बना दिया द प्रेजेंस ऑफ वाटर. नाउ इफ यू नोटिस द रिएक्शन इज नॉट बैलेंस. तो इफ यू नोट इफ यू नो द लॉजिक फर्स्ट मेटल देन नॉन मेटल ऑक्सीजन हाइड्रोजन दिस शुड बी द ऑर्डर. ओके ये बैलेंसिंग रिएक्शंस के ऑर्डर होते हैं. मेटल एल्यूमिनियम इज 4 तो दिस इज ओनली 1 जस्ट पुट 4 आउट. देन नॉन मेटल कार्बन इज अ नॉन मेटल विच इज 3. ओके हियर इट इज नॉट बैलेंस. नाउ ऑक्सीजन 4 3s are 12 हियर ओनली सिंगल ऑक्सीजन इज देयर जस्ट पुट 12 12 2s are 24 4 3s are 12 4 3s are 12 तो ऑल द थिंग्स हैव बीन बैलेंस्ड. वुड्स रिएक्शन व्हाट डू मीन बाय द वर्ड वुड्स. वुड्स इट्स नॉट अ वर्ड एक्चुअली इट्स अ नेम ऑफ अ साइंटिस्ट हु हैव फाउंडेड दिस रिएक्शन. ओके नाउ आई एम गोइंग टू टेक this reaction. Okay and I'm going to make it react with the Na I'm going to take. Now if you notice perfectly in Wood's reaction you won't be able to prepare alkene. ये देखो ये CH3 है इसको और एक हाइड्रोजन चाहिए लेकिन और एक हाइड्रोजन तो है नहीं. ये तो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया. ओके आपके पास और एक हाइड्रोजन तो है नहीं तो एक काम करते हैं ये वाले कंपाउंड को मैं रिपीट लिख सकता हूं लाइक दिस एंड नाउ आई एम गोइंग टू मेक इट रिएक्ट CH3Cl CH3Cl. नाउ दिस आर टू हाइड्रो टू कार्बन 3 3 6. ओके दिस इज इथेन. देखो फॉर्मेशन तो हो गया ना इथेन का. नाउ हाउ मेनी क्लोरीन्स आर देयर टू. They are going to make it react with this sodium. So they will form NaCl. Since Cl are 2, so I am going to put 2 in the start. The reaction is not balanced, so I am going to put 2. Now, what is that in? And here on the arrow, just write dry ether solvent. Dry ether solvent. What is ether? I will make you understand. First, write like this. Now Wood's reaction, it's in sign. Okay, he was a scientist. He found it out that from the methyl, sorry, from the halides. Okay, from the alkyl halides, I'm going to prepare the alkenes part. So which he prepared, but note this method is only applicable. Even number of carbon atoms. Okay, this method is only applicable to the even number of the carbon atom. Even number of carbon atom मतलब क्या होता है देखो इधर सिर्फ एक ही carbon था तो from which it's not possible to prepare this ethane. तो I took one more carbon. तो as I took this two carbon, now it is very preferable to prepare of this. Solvent part. Okay, this ethane part. So this method is only applicable to the even number of the carbon atoms.
एंड हियर आई हैव रिटन द ड्राई ईथर एज अ सॉल्वेंट. ओके, ड्राई ईथर एज अ सॉल्वेंट, ड्राई ईथर एज अ सॉल्वेंट बिकॉज दिस रिएक्शन इज गोइंग टू टेक प्लेस इन द सॉल्वेंट एंड नॉट इन एयर. जितने भी पिछले रिएक्शंस थे, सोडा लाइम मेथड, अल्कलाइल हलाइड मेथड, मेटल कार्बाइड, ऑल ऑफ देम वॉज टेकिंग अप द प्लेस इन द एयर. एयर का मतलब क्या होता है मालूम है कि दिस वॉज टेकिंग प्लेस इन द लैब. ओके, दिस वॉज द लैब प्रिपरेशन मेथड एंड दिस वुड्स रिएक्शन मेथड इज गोइंग टू टेक प्लेस इन द सॉल्वेंट. सॉल्वेंट मतलब तो आपको मालूम है ना कि सॉल्वेंट मतलब होता है, सी वाटर इज एन यूनिवर्सल सॉल्वेंट, तो सॉल्वेंट मीन्स द लिक्विड फॉर्म. तो दिस रिएक्शन इज नॉट गोइंग टू टेक प्लेस इन द एयर, इंस्टेड ऑफ दैट इट इज गोइंग टू टेक प्लेस इन द सॉल्वेंट. तो जस्ट मेक अ पॉइंट आउट. Now properties. See, write only those properties which I am mentioning out here. First, alkanes are usually saturated. They are saturated. They undergo substitution part. They form the single bond only. Single bond. Second prep method is called halogenation. See, halogens means what? Group 17 is called the halogen and shun means the process. Let's understand. Suppose I am going to take a methane CH4 and chlorine I am going to take, and I am going to take place this reaction in a diffused sunlight, diffused sunlight. So what is going to happen? See, this is CH4 plus Cl2. Okay. तो इसमें से क्या होगा मालूम है, ये एक हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा. क्या होगा? एक हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा. तो वो एक हाइड्रोजन किधर जाएगा मालूम है? इसके पास जाएगा. इधर से एक ट्रांसफर करेगा. तो इधर क्या बचेगा मालूम है? CH3. इसके पास कितने क्लोरीन है? दो क्लोरीन है. दो क्लोरीन है, इसका मतलब क्या? इसका एक क्लोरीन इधर आएगा और इसका एक हाइड्रोजन इधर जाएगा. क्या आपको दिमाग, देखो दे हैव फोर हाइड्रोजन, तो वन ऑफ द हाइड्रोजन इट इज गोइंग टू गिव टू द क्लोरीन. दिस क्लोरीन आर टू, तो वन ऑफ द क्लोरीन ही इज गोइंग टू गिव टू हिम. तो इट वुड बी CH3 एंड वन क्लोरीन. हियर ओनली वन Cl इज लेफ्ट बट वन हाइड्रोजन विल ऑल्सो कम. तो इससे हाइड्रोक्लोरिक एसिड. दिस रिएक्शन इज गोइंग टू टेक प्लेस इन द डिफ्यूज सनलाइट. Because a direct sunlight would be quite an explosive method to do. So this is very important. तो ये reactions को हम लोग आगे भी continuation कर सकते हैं. Okay, ये reactions को हम लोग आगे भी continuation कर सकते हैं. Suppose मैंने CH3Cl लिया, okay, और chlorine ले लिया, तो वही ये सब लिखते रहना diffuse sunlight. वापिस से इधर से एक hydrogen कम होगा तो इधर बन गया CH2 और इधर एक क्लोरीन ऐड हो जाएगा तो ये बन जाएगा Cl2. इसका एक हाइड्रोजन इधर चले जाएगा तो HCl. अगेन यू टेक दिस पार्ट, डिफ्यूज सनलाइट, अगेन वन क्लोरीन विल गो, सॉरी वन हाइड्रोजन विल गो, तो इट वुड बी CH. वन मोर क्लोरीन इज गोइंग टू ऐड गेट एडेड एंड हियर ऑल्सो HCl विल फॉर्म. Again take this compound, again remove one hydrogen, give one hydrogen to this and one chlorine to this, so it will be CCl4 and HCl. So if you notice mera ye jo CH4 tha, jab wo ek halogen, jisko isliye ye method ka naam hai halogenation, बिकॉज दे आर अंडर गोइंग द सब्सटीट्यूशन मेथड. सब्सटीट्यूशन मेथड का मतलब क्या हो रहा है मालूम है? देखो मैं ये स्ट्रक्चर बता रहा हूँ. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द मीथेन, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ क्लोरीन. ओके, तो दिस क्लोरीन एंड दिस इज गेटिंग रिप्लेस.
ओके, ये क्लोरीन इसके जगह पे आ रहा है और ये हाइड्रोजन इसके जगह पे जा रहा है. ओके, इफ़ आई एम गोइंग टू ओपन दिस स्ट्रक्चर, तो दैट इज़ वाई द अंडर गो द सब्स्टिट्यूशन. इस तो वो मैं तब तक कर सकता हूँ जब तक पूरे एच रिप्लेस नहीं हो जाए. तो जब अभी देखो इधर, इफ़ यू नोटिस नाउ ऑल द हाइड्रोजन हैव बीन सब्स्टिट्यूट, तो नाउ आई कांट कैरी अप माई फर्दर रिएक्शन. और ये कंपाउंड का नाम है कार्बन टेट्रा क्लोराइड. ओके, कार्बन टेट्रा क्लोराइड. इफ़ यू वॉन्ट आई टुक मीथेन, यू कैन स्टार्ट विद द ईथेन ऑल्सो. C2H6Cl2, take the diffuse sunlight. See, C2 is going to remain that only. One hydrogen. See, आपको सिर्फ hydrogen ही replace करना है. With one chlorine, HCl. Again, take this reaction, put a Cl. Okay, तो आपका compound last में जाके अगर आप पूरा perfectly करोगे तो C2H6 बन जाएगा. Sorry, C2Cl4 बन जाएगा. C2Cl6. इधर CCl4 बना, इधर C2Cl6 बना. आप नोटिस करो, 4 हाइड्रोजन थे ना, इधर 4 क्लोरीन हो जाएगी. इधर 6 हाइड्रोजन है तो 6 क्लोरीन हो जाएगी. ओके, कार्बन नंबर्स चेंज नहीं होते. थर्ड प्रॉपर्टी है कंबंशन. कंबंशन मतलब क्या? कंबंशन मतलब आग लगाना. ओके, विथ सपोर्ट्स ऑफ द बर्निंग पार्ट. तो देयर वुड बी टू पार्ट. ओके, देयर वुड बी टू पार्ट. फर्स्ट, देयर शुड बी अ फ्री सप्लाई ऑफ एयर. फ्री सप्लाई ऑफ एयर मतलब क्या? सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन भी नहीं है. ओके, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन भी नहीं है. इफ द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन, ओके, इफ द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इज सफिशिएंट, देन व्हाट इज गोइंग टू हैपन? इफ द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इज नॉट सफिशिएंट, देन व्हाट इज गोइंग टू हैपन? सपोज आई एम गोइंग टू टेक मीथेन, इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन वी आर गोइंग टू डू. ओके, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड हीट, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है इसलिए हीट रिलीज कर रहा है. ओके, C2H6, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, हीट. द रिएक्शन इज नॉट बैलेंस्ड. This methane and ethane, it's a give reason part. Why? Are considered as excellent fuels. So answer to this part. Why methane and ethane are considered as a good fuels? Because when they burn in sufficient amount of air, they produce non-sooty flame. What do you mean by non-sooty flame? See, अगर आपने गणपति जी की आरती, ओके, जब भी वो आरती करते हैं, थाली रखते हैं और उसके अंदर वो सब फूल रहते हैं, और बाद में आप उधर जो भी कोल वाला पार्ट होता है, ओके, उसको जब भी आग लगाते हो तो वो ब्लैक ब्लैक कलर का जो धुआं आता है ना, उसको सूट बोलते हैं. बट मीथेन एंड ईथेन, दे आर द डोमेस्टिक फ्यूल्स. वेन दे बर्न इन द सफिशियंट अमाउंट ऑफ एयर, दे प्रोड्यूस अ नॉन सूटी फ्लेम. मतलब हीट रिलीज, ओके, ये जो वेपर्स होते हैं वो ब्लैक नहीं होते. आपने कभी कभी नोटिस किया रहेगा कि गणपति जी की पूजा करते हैं तो एट दैट पीरियड ऑफ टाइम द स्मोक विच गेट्स रिलीज, आप अगर आपने नोटिस किया रहेगा, सीलिंग के ऊपर पूरा ब्लैक ब्लैक हो जाता है, बिकॉज दे आर द सूटी फ्लेम्स,
नॉन सूटी फ्लेम्स का मतलब क्या है, वो ब्लैक ब्लैक कलर रिलीज नहीं करते, मतलब मीथेन एंड ईथेन आर कंसिडर एज एन एक्सेलेंट फ्यूज बिकॉज दे आर नॉन पोल्यूटेड, ओके, वो पोल्यूशन क्रिएट नहीं करते, तो दैट इज राइट, और ये रीज़न है बिकॉज वेन दे बर्न इन सफिशियंट अमाउंट ऑफ एयर दे डू नॉट प्रोड्यूस द सूटी फ्लेम, सो दैट इज वाई मीथेन एंड ईथेन आर कंसिडर एज एन एक्सेलेंट फ्यूज. बट अगर सेकेंड कंडीशन सेम मीथेन एंड ईथेन, अभी जो मेरा टॉपिक था फ्री सप्लाई ऑफ एयर, अभी मैं करूँगा एब्सेंस ऑफ एयर, एब्सेंस ऑफ एयर, या आप बहुत अच्छा टॉपिक डाल दो लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर, लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर. क्यों? इसका रीजन मैं आपको बता रहा हूँ. इफ यू राइट लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर, इफ़ यू राइट लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर, तो इट वुड बी क्वाइट बेटर. एब्सेंस ऑफ एयर मतलब क्या? बिल्कुल भी नहीं. लिमिटेड सप्लाई का मतलब एयर है बट बहुत कम है, एयर है बट बहुत कम है, इसलिए इट्स बेटर. एब्सेंस ऑफ एयर मीन्स लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर. नाउ आई एम गोइंग टू टेक ऑक्सीजन, तो इट विल रिलीज कार्बन मोनोऑक्साइड, वाटर एंड हीट. सी, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में क्या फ़र्क है? कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, दिस इज़ अ स्टेबल कंपाउंड, वेयर एज दिस इज अनस्टेबल कंपाउंड. अनस्टेबल कंपाउंड होने की वजह से यह हमारे हीमोग्लोबिन को अफेक्ट करता है, ओके, ये हीमोग्लोबिन के साथ मिक्स हो जाता है और इसके वजह से इंसान सांस नहीं ले पाता. सो दैट इज़ वाई कार्बन मोनोऑक्साइड इज़ वेरी डेंजरस इन नेचर. And because why it is dangerous? Because this is an unstable compound. Okay. If I'm going to take methane again and I'm going to burn in the oxygen, now it will release carbon, water and heat. ये दोनों reaction दोनों दिखने में बहुत similar है, but इसमें क्या लिखना मालूम है? Very limited. Very limited. देखो, ये है, सपोज मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि ये 50% ऑफ द एयर है, तो ये सिर्फ 10% है, मतलब ये उससे भी कम हो गई. इसके वजह से ये सिर्फ कार्बन रिलीज करता है, और ये कार्बन को हम लोग बोलते हैं सूट कार्बन. सूट कार्बन का मतलब होता है जो ब्लैकनेस कॉज करेगा, ओके, जो ब्लैकनेस कॉज करेगा और पूरा पूरा पॉल्यूशन कॉज कर पाएगा. ओके, सी, the topics which were important have been covered in this alkenes part. The rest of the parts are not there, okay, the rest of the parts are not there. In the next lecture I'm going to start with the alkenes and alkynes, and that's it. Thank you students, this was the part 4 of the organic chemistry.